भाई आपको ना एक चीज़ बताता हूँ यार, मेरे पास ना टाटा पंच है और इसको मुझे चलाते हुए ऑलमोस्ट मैंने इसको 15,000 किलोमीटर चला दिया है। इसके टायर में से ना अचानक से एक आवाज़ आने लग गई है जो कि बहुत ज़्यादा मुझे परेशान कर रही थी। फिर मैंने इसका सोल्यूशन निकाला ये। अब आप लोग सोच रहे हो कि ये क्या है, इसका जो व्हील कवर है, ये इसका व्हील कवर बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। मेरी गाड़ी गंदी है उसके लिए आई एम सॉरी, बट हाँ इसका व्हील कवर बहुत ज़्यादा आराम कर रहा था। तो मैंने इसको पहले तो किसी धागे रस्सी से बांधने की कोशिश करी, बट इसने फिर भी काम नहीं किया। फिर एट द एंड मैंने ये खरीद ली। इसको बोलते हैं, इसको केबल टाई बोलते हैं। आपको मिल जाएगी किसी भी शॉप से इजीली। आप भी इसको इस तरीके से बांध सकते हो। इससे क्या हो जाएगा, व्हील कवर जो है वो हिलना बंद हो जाएंगे और गाड़ी को चलते हुए बिल्कुल शोर नहीं करेगी। बहुत ही काम की चीज़ है और बहुत ही सस्ती चीज़ है ये, देखो।